हेलो गाइस, आज हम आपको अपनी वीडियो में बताना चाहेंगे कि आप अपने मोटरसाइकिल की आवाज़ कैसे चेंज कर सकते हैं। अब हम आपको अपने मोटरसाइकिल की आवाज़ दिखाएंगे और फिर बाद में इसकी आफ्टर मॉडिफिकेशन आवाज़ दिखाएंगे। हेलो गाइस, जब आपने देखा कि हमारे मोटरसाइकिल की आवाज़ बिल्कुल ही अच्छी नहीं थी, अब हम आपको दिखाएंगे कि आफ्टर मॉडिफिकेशन के बाद इसकी आवाज़ कैसी है। अब आपको बस कुछ नहीं करना है, आपको सिर्फ कहाँ पर जाना है, अपने मोटरसाइकिल की इंजन साइड पे जाना है। आपको यहाँ पे एक ब्लैक कलर की नाली दिखेगी जो ये आप देख सकते हैं। बस आपको थोड़ा सा जोर लगा के इसको निकाल देना है और फिर आपकी आवाज़ देखना कैसी लगती है। आप देखो, हम आपको दिखाते हैं कैसी लगती है ये आवाज़। देखिए कैसी हो जाती है आवाज़।